और छत्तीसगढ़ में मानसून अब पूरी तरह से सक्रिय हो चुका है। मौसम विभाग ने सरगुजा संभाग के लिए अगले 24 घंटों के भीतर बारिश का अलर्ट जारी किया। वहीं रायपुर, बिलासपुर, राजनांदगांव, बालोद, सुकमा, बीजापुर, दंतेवाड़ा और कांकेर सहित कई जिलों में तेज हवाओं, बारिश और आकाशीय बिजली गिरने की आशंका जताई गई है। विभाग ने आगामी 3 दिनों तक प्रदेश में इसी तरह के मौसम के बने रहने की संभावना जताई। साथ ही नागरिकों से अपील की है कि बारिश के दौरान खुले स्थानों या पेड़ों के नीचे न रहें और सुरक्षित स्थानों पर ही ठहरें। इस बीच जशपुर जिले में पिछले 60 घंटे से लगातार बारिश जारी है।